In a little more than a generation, the internet has grown from a nascent technology to a tool that is transforming how people, businesses, and governments communicate and engage, which in turn intensifies already existing socio-economic disparities and even leads to the creation of new forms of social exclusion. Be it Sonali and Zehra in Hardoi or Savitri and Sahil in Pune, the story remains the same. Restricted on the wrong side of the digital divide, they are fighting all odds in search of productive employment opportunities and career paths that reflect their aspirations. घर पे मेरे पीसी नहीं, कंप्यूटर नहीं है, तो वो यूज करने के लिए मुझे ऐसा चाहिए था किधर, तो प्रैक्टिस के लिए। तो पापा हमारे लाइट का काम करते हैं, तो इतनी इनकम हो नहीं पाती है, तो हमने बोला कंप्यूटर कोर्स करना है, तो उन्होंने कहा रहने दो, क्योंकि बाहर जाके फीस लगती है। उस वजह से मैं वहाँ पे ज्वाइन नहीं कर पाई। मुझे उस टाइम पे बहुत बुरा लगा कि मैं वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स कर रहे हैं, मैं नहीं कर पा रही हूँ। मुझे बहुत अकवर्ड फील होता था। Given changing demands for various skills and periods of uncertainties from the pandemic, it was crucial to reset the skilling ecosystem for rural youth for their secure, sustainable and promising future. So we were looking for a solution that would provide quality access, you know, at the doorstep for our beneficiaries, and yet could impact a large number of villages and continue to make that impact over a longer period of time. The DigiBus is literally a classroom on wheels where students, young and old, can acquire the digital skills that are becoming essential to daily life. The DigiBus goes as close as possible to people who are far from digital tools. मुझे मालूम नहीं था कि यहाँ पे कंप्यूटर वगैरह सिखाया जाता है इस बस के अंदर। एंटर करने के बाद ही मैंने देखा कि यहाँ पे इतने सारे कंप्यूटर है और इतना सब कुछ सिखाया जाता है। फिर बाद में मुझे और एक्साइटमेंट बढ़ गई कि बाबा मुझे यहाँ पे करना ही है। Shraddha might be viewed as privileged in the current situation, who, guided by her curiosity, could join the DigiBus by simply getting bowled over by its state-of-the-art swanky setup. Whereas Savitri, a second-year student, who cycles almost 25 kilometers to reach the campus, proved that with a strong sense of purpose, it's possible to continue in one's endeavors against all obstacles. मैंने हिम्मत नहीं हारी, मैंने सोचा कि मैं कॉलेज के साथ साथ जॉब करूंगी और फिर जॉब में से एक घंटा निकाल कर अपने क्लासेस को दूंगी। जब कॉलेज मेरा लेक्चर्स ख़त्म हो जाते हैं तो छुट्टी के बाद मैं यहाँ पे अपना टाइम देती हूँ। सावित्री बहुत हार्ड वर्कर लड़की है, उसका जब मैंने स्टोरी सुना, फैमिली प्रॉब्लम्स मैंने सुना, तो मैं खुद उसके लिए मोटिवेट हो गई। तो उसके साथ साथ वो स्ट्रगल भी बहुत करती है, कॉलेज से घर, घर से कॉलेज, जो ट्रैवलिंग है वो साइकिल से करती है, 3 घंटे उसमें उनको बीत जाते हैं दिन, तो सब कुछ वो हैंडल करके एजुकेशन कर रही है, एनसीसी का भी वो करती है, प्रैक्टिस करती है एनसीसी का, और इसकी वजह से उसकी मार्क बढ़ जाए। For young people today, the most significant aspect in life is having a steady income. This gives them the freedom to make life choices without the influence of others. Sahil is a young music enthusiast who wants to make a career in this industry. Life में मतलब music composer बनना चाहता हूँ। Google पे mobile में पहले search करता था, पर mobile में limited ही और data मिल रहा था। जो knowledge मिल रहा है मुझे computer का, उसकी starting ही DigiBus से हुई है। तो इधर सर बोले यहाँ पे कर सकते हो आप practice, तो कंप्यूटर पे गूगल पे जाके पूरा जो एप्लीकेशंस होते हैं, जो कुछ उसके बारे में ट्रिक्स होती है वो पता चली यहाँ पे आके, तो इसका फायदा मुझे अगले मेरे फील्ड में होगा। His freshly acquired IT skill helping him explore the net and download apps and lessons, bringing him closer to his dreams. In Hardoi, a small town in Uttar Pradesh, Zehra's mother and Rishu's father, for different reasons altogether, did a little recce of the area before allowing their kids to join the DigiBus. Rishu's father was there to ensure it was worth it, whereas Zehra's mother was there to ensure the safety of her daughter. बेटी है तो चिंता तो होना जायज बनती है, क्योंकि हर माँ को चिंता होती है बच्चा कहीं, अगर लड़की बाहर कहीं निकली है तो चिंता रहती है। Zehra's mother, a graduate in the arts, was not allowed to work due to a number of complex social issues. But she is determined to give her children everything that she herself missed. उन्हें इस बात की खुशी हुई कि मेरी लड़की ये कर रही है, मैं उसको सपोर्ट करूंगी, जो मैं नहीं कर पाई तो वो मेरी लड़की करके दिखाएगी। बहुत अच्छा महसूस करते हैं कि मेरी बच्ची मतलब कंप्यूटर सीख रही है, और कंप्यूटर सीख जाएगी तो कुछ आगे बन जाएगी। मेरे पापा भी बाहर रहते हैं, मेरे घर में मेरी मम्मी को भी दिक्कत होती थी,
क्योंकि मेरी मम्मी को अपने हस्बैंड से बात करने के लिए बहुत दिक्कत पड़ती थी और उनको भी इस बारे में नॉलेज नहीं थी क्योंकि मुझे नॉलेज नहीं है तो मैं मम्मी को नॉलेज कैसे दूँ। एंड ज़हरा वेस्टेड नो टाइम इन शेयरिंग हर न्यूली लर्न्ड स्किल विद हर मदर। हाँ, ये मोबाइल में मुझे सिखाया, तो जैसे टाइपिंग का ऑप्शन है उसमें कहा मम्मी ये टाइपिंग का ऑप्शन है, आप बोल दिए तो भी टाइपिंग हो जाएगी। यूट्यूब कैसे चलता है नहीं आता था, मैं ये सब बताया यूट्यूब ऐसे खोला करिए, फिर उसमें हम सीरियल भी देख लेते हैं यूट्यूब। सबसे बड़ा फ़ायदा तो वीडियो कॉलिंग पे अपने शोहर से आमने सामने बात करते हैं, सबसे बड़ा फ़ायदा तो यही है। अपनी बहनों से बात करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, सब लोग लगता है ऑफिस में पास में बैठे बातें कर रहे हैं। Sonali, a classmate of Zahra's, supports herself financially by working as a part-time lab assistant. मैं एक्सेल, नोटपैड, वर्डपैड कुछ भी नहीं चला पाती थी, तो मेरे सीनियर थे वो ये काम करते थे। एक तो उनको थोड़ा इज्जत मिलती थी, मुझे उतनी इज्जत नहीं मिलती थी, तो मुझे खुद में ही शर्म आती थी कि मुझे भी ये काम आना चाहिए। उसके बाद में मैंने यहाँ से सीखा, उसके बाद में आज मैं सब काम कर लेती हूँ, जो भी मेरे सीनियर का काम था आज वो मैं इस रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं संभाल रही हूँ। But digital literacy is not an age-specific term. Pankaj Shukla, well into his late 50s, is equally motivated to make up for the lost ground. मैं एक केमिस्ट हूँ, एक इंडस्ट्री में काम करता हूँ। मुझे सारा काम अब कंप्यूटर पे करना पड़ता है, और उसके लिए मुझे, चूंकि मैं जानता नहीं था कंप्यूटर के बारे में, तो मुझे एक सहायक की जरूरत होती थी। मेरी बेटी कौशकी शुक्ला, जो यहीं पर सीखती है, उसके द्वारा मुझे पता चला कि एक महीने का कोर्स जो है वो यहाँ सिखाया जा रहा है, तो उसको सीखने की मुझे भी उत्सुकता हुई और मैंने जो है इसीलिए एक महीने की छुट्टी लेकर यहाँ आकर ये सीखने का अपना प्रोग्राम बनाया। हाँ, पहले तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे झिझक लगी, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना ये झिझक ख़त्म करके लोगों को दिखाया जाए कि हम बूढ़े भी जो है बच्चों के साथ में सीख सकते हैं। In a world that is constantly evolving, Digibus is playing a huge role in breaking down barriers and opening up new opportunities for success.